हेलो गाइस, गुलाब मोबाइल आगरा आज आपके लिए लाया है। हार्डवेयर से रिलेटेड एक प्रॉब्लम है। हमारे पास सेट आया है ये ओप्पो का A5 2020 मॉडल है, जिसमें प्रॉब्लम ये है कि ये जो सेट है हैंग ऑन लोगो यानी ओप्पो के चालू करने पर ओप्पो लोगो आता था और इसके बाद सेट जो है बंद हो जाता था। कभी कभी क्या है कि रिकवरी मोड पे भी सेट ये आ जाता था। यदि आप टेक्नीशियन भाई हैं तो एक कमेंट करके बता सकते हैं क्या इसके अंदर किस चीज़ की प्रॉब्लम की वजह से ये सब प्रॉब्लम आता है। नहीं आता है तो जैसा कि मैं आपको बताऊं, ये जो है मोबाइल हमने अभी ओके कर दिया, लेकिन आप कमेंट करके इसको बता सकते हैं कि इसकी वजह से ये समस्या आ सकती है। नई जानकारी है तो अगली आपको पार्ट 2 आप देखिएगा। मैं पूरा डिटेल के साथ इसकी वीडियो बना के रखा हुआ है। आप पहले कमेंट करके गेस कीजिए कि क्या